हमारे इस YouTube चैनल के सेगमेंट फास्ट न्यूज में आप तमाम का इस्तकबाल है। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कम मिनटों में बहुत ज्यादा खबरें। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं आज की ताजा तरीन खबरें। तेलंगाना हेल्थ डिपार्टमेंट ने मौसमी बीमारियों पर अलर्ट जारी किया है। हैदराबाद और दीगर अजला में हालिया बारिशों से मुतासिर हुए मौसमी बीमारियों के फैलाव को रोकने के लिए रियासती महकमे सेहत ने पानी से पैदा होने वाली बीमारियों पर काबू पाना शुरू किया है। इन इक़दाम के एक हिस्से के तौर पर सीनियर हेल्थ ओहदेदारों ने तेलंगाना भर के मुकामी डिस्ट्रिक्ट मेडिकल एंड हेल्थ ऑफिसर्स को हिदायत दी है कि वो चौकन्ना रहें और पानी और विक्टर बोर्न बीमारी से पैदा होने वाली बीमारियों से मुताल्लिक़ वबा पर नजर रखें और एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। इंटर फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स को एग्जाम लिखना होगा जरूरी, बसूरत दीगर सेकंड ईयर के एग्जाम्स के साथ तहरीर करना होगा। 1 या 2 दिन में DEOs की होगी मीटिंग। बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट की जानिब से 25 अक्टूबर से मुनक्किद शुदनी इंटर फर्स्ट ईयर के एग्जाम्स तलबा को लाजमी तौर पर तहरीर करना है। इस मसले पर तलबा के लिए कोई रियायत नहीं है। किसी वजह से एग्जाम्स ना लिखने वाले स्टूडेंट्स को इंटरमीडिएट सेकंड ईयर के एनुअल एग्जाम्स तहरीर करने के दौरान इंटर फर्स्ट ईयर के एग्जाम्स भी लिखना होगा। बावसूख ज़राए से पता चला है कि फर्स्ट ईयर के एग्जाम्स तहरीर ना करने वाले तलबा को नाकाम यानी फेल तस्वुर किया जाएगा। कोरोना बहरान के पेश नज़र हुकूमत ने गुज़िश्ता साल इंटरमीडिएट फर्स्ट ईयर के एग्जाम्स को मनसूख करते हुए तलबा को सेकंड ईयर में प्रमोट किया था। ऐसे तलबा अब सेकंड ईयर में ज़ेर तालीम है जिनके लिए 25 अक्टूबर से फर्स्ट ईयर के एग्जाम्स मुनक्किद करने का बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट ने शेड्यूल जारी कर दिया है। ओहदेदारों ने दूसरे मामलात में कोई वजाहत नहीं की। ताज़ा इत्तलात के मुताबिक इन इम्तहानात के लिए तलबा को दोबारा फीस अदा करने की ज़रूरत नहीं है। साथ ही 70% सिलेबस पर ही इम्तहानात का इनेकाद होगा। इसके लिए क्वेश्चन पेपर भी तैयार कर लिए गए हैं जिसको माजी में शाया किया गया था। एग्जाम्स मुलतवी होने पर इसको महफूज रखा गया। अब यही सवालनामों को इस्तेमाल किया जाएगा। इस मरतबा पसंदीदा यानी चॉइस क्वेश्चंस की तादाद को दोगुना कर दिया गया है। इन सवालों से मुताल्लिक़ इम्तहानात के मॉडल पेपर्स को इंटर बोर्ड की वेबसाइट पर रखा गया है। बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट के अहदेदारों ने इंटरमीडिएट फर्स्ट ईयर एग्जाम्स के इनेकाद के लिए बहुत जल्द DEOs का इजलास तलब करने का फैसला किया है। कोविड के रहनुमायाना खतूत के तहत एग्जाम्स का इनेकाद होगा। तूफान गुलाब की वजह से तेलंगाना में 9 अफराद गरक़ाब। समंदरी तूफान गुलाब के सबब तेलंगाना में हुई मूसलाधार बारिश से सारी रियासत पानी से लबरेज हो गई। तमाम आबपाशी प्रोजेक्ट्स, नदियां और तालाब लबरेज हो गए। हज़ारों एकड़ पर मुश्तमिल फसलों को नुकसान पहुंचा। नशीबी इलाके झील में तब्दील हो गई। सैकड़ों मकानात में पानी दाखिल हो गया। मुख्तलिफ मुकामात पर 9 अफराद हलाक हो गए। पड़ोसी रियासत महाराष्ट्र में प्रोजेक्ट्स के गेट्स खोल देने पर मांजरा और गोदावरी नदी के पानी के बहाव में तेजी पैदा हो गई। मूसलाधार बारिश से किसानों और ज़राई शोबे को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा। कई अजला में खड़ी फसलों को शदीद नुकसान पहुंचा। मुख्तलिफ अजला में बारिश से मरबूत हादसात में 9 अफराद के हलाक होने की इत्तलात हैं। हैदराबाद में RTC बसों का रंग हरा करने का फैसला। 15 साल पहले के रंग का इह्या मुतारिफ कराया जा रहा है। तजुर्बे के लिए हैदराबाद का इंतखाब। तेलंगाना RTC बसों के कलर तब्दील करने का फैसला किया गया है। तजुर्बे के तौर पर पहले सिटी बसों के रंग तब्दील करने का मंसूबा तैयार किया गया है। खसारे में चलने वाले RTC को नफा बख्श इदारे में तब्दील करने के लिए मैनेजिंग डायरेक्टर सज्जनार की क़यादत में बड़े पैमाने पर इक़दाम किए जा रहे हैं। बरसों से एक ही रंग के साथ चलने वाली बसों को नए रंग और नया लुक लाने के इक़दाम किए जा रहे हैं। बिलखुसूस शहर हैदराबाद में RTC बहुत ज़्यादा नुकसान में है। कोरोना और लॉकडाउन की वजह से नुकसान से 2-4 RTC को दोबारा फ़ायदा पहुँचाने वाले इदारे में तब्दील करने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। इसी मंसूबे के तहत सिटी बसों का कलर तब्दील किया जा रहा है। 15 साल पहले दिनेश रेड्डी जब RTC के MD थे तब उन्होंने सिटी बसों का कलर तब्दील करते हुए सब्ज और जाफरानी रंग कर दिया था। यहां तक कि डबल डक्कर बसों का भी यही कलर था। अभी तक लाल बस के नाम से RTC की ऑर्डिनरी बसों की खुसूसी शनाख्त है। गांव के बसों को सरसब्ज और शादाब से जोड़ने के लिए प्लेवेलेगू बसों का सब्ज ग्रीन रखा गया है। साथ ही उन 2 रंगों के दरमियान सुर्ख रंग की बसों को सड़कों पर चलाया गया है। शहर में चलने वाली बसों का रंग काफ़ी ख़दीम हो जाने की वजह से इसको जाज़िब और दिलकश बनाने के लिए रंग तब्दील करने का फैसला किया गया है। मुख्तलिफ जावियों से जायज़ा लेने के बाद शहर के बसों को सफ़ेद रंग करने का जायज़ा लिया गया, लेकिन माजी में सब्ज़ रंग को आवाम की जानिब से काफ़ी पसंद करने पर गौर करते हुए सब्ज़ रंग करने का फैसला किया गया है। हैदराबाद में डेंगू से लड़की की मौत। हैदराबाद में डेंगू से एक लड़की की मौत हो गई। ये वाक़या हस्तिनापुर डिवीजन में पेश आया। खानदानी ज़राए के मुताबिक काव्या हाल ही में बीमार हुई थी और इसके घर वालों ने इसका इलाज हयात नगर के खानगी हॉस्पिटल में करवाया। बुखार कम नहीं हुआ और उसके डेंगू से मुतासिर होने की तस्दीक हुई। इसे बेहतरीन इलाज के लिए कुत्तापेट के एक और खानगी हॉस्पिटल में दाखिल कराया गया, लेकिन उनकी सेहत बेहतर नहीं हुई, जिसके बाद निम्स मुंतकिल किया जा रहा था कि उसने दम तोड़ दिया। बड़े भाई को बचाने के दौरान छोटा भाई हलाक। जगत्याल जिले में अफसोसनाक वाक़या। बड़े भाई को बचाने के दौरान छोटा भाई बरखी शॉक लगने से हलाक हो गया। यह अफसोसनाक वाक़या जगत्याल जिले के गलापल्ली मंडल के गोविंदपल्ली में पेश आया। तफसीलात के मुताबिक गोविंदपल्ली से ताल्लुक़ रखने वाला शंकर रेड्डी मकई के खेत को जानवरों से महफूज रखने के लिए लगाए गए खारदार बरखी तार को इत्तफाक़ी तौर पर छू लिया, जिसकी वजह से शंकर रेड्डी को बरखी शॉक लग गया। इसे बचाने के लिए करीब में मौजूद उसका छोटा भाई इश्तवर रेड्डी वहाँ पहुँच गया और बड़े भाई को बचाकर छोटा भाई बरखी शॉक से हलाक हो गया।
ट्रिपल शूटर हरीश राव हुजूराबाद में सरगर्म, अक्टूबर के अवाखिर में चीफ मिनिस्टर का जलसयाम, तमाम सर्वे टीआरएस के हक में। हुक्मरान टीआरएस हर हाल में हुजूराबाद असेंबली हल्के का ज़िमनी इंतखाब जीतने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रही है। टीआरएस के ट्रिपल शूटर रियासती वजीर फाइनेंस टी हरीश राव को इंतखाबी इंचार्ज नामजद किया गया है। 2 वज़रा, 10 अरकान असेंबली, 3 अरकान कानून साज काउंसिल हुजूराबाद के मुख्तलिफ मुकामात पर क़याम करते हुए पार्टी उम्मीदवार जी श्रीनिवास यादव की कामयाबी के लिए काम कर रहे हैं। इंतखाबात से एक हफ्ता पहले चीफ मिनिस्टर केसीआर का जलसयाम मुनक़िद करने की तैयारियां की जा रही हैं। रियासती काबीना से टेलर राजेंद्र की बरतरफी के बाद 2 मई से हुक्मरान टीआरएस ने अपनी सारी तवज्जो असेंबली हल्के हुजूराबाद पर मरकूज कर दी है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से ज़िमनी इंतखाबात के लिए एलामिया की जराई के बाद इंतखाबी मुहिम में तेजी पैदा कर दी गई है। तेलंगाना में ताइवान की सरमायाकारी को खुसूसी तरजीह दी जाएगी, वजीर तारक रामाराव ने दिया बयान। तेलंगाना के वजीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के तारक रामाराव ने कहा कि रियासत में ताइवान सरमायाकारी कर रहा है, हुकूमत ताइवान की सरमायाकारी को खुसूसी तरजीह देगी। श्रीलंका के डिप्टी हाई कमिश्नर वेंकटेश्वरन ने पौधा लगाया। तेलंगाना के हुक्मरान जमात टीआरएस के रुकन राज्यसभा संतोष कुमार की जानिब से सरसब्जी और शादाबी में इजाफे के लिए शुरू करदा ग्रीन इंडिया चैलेंज के हिस्से के तौर पर आज श्रीलंका के डिप्टी हाई कमिश्नर वेंकटेश्वरन ने शहर हैदराबाद के जुबली हिल्स इलाके के जीएचएमसी पार्क में पौधा लगाया। इस मौके पर मीडिया से बात करते हुए उन्होंने ग्रीन इंडिया चैलेंज प्रोग्राम और तेलंगाना हुकूमत के सरसब्जी और शादाबी में इजाफे की मुहिम की सताइश की। के.टी. रामाराव ने सैलाबज़दा खानदान को माली इमदाद पहुंचाई। 29 सितंबर ज़राए बल्दिया इंतजामिया और शहरी तरक्की के वजीर के.टी. रामाराव ने चारशंबे के रोज़ 4 लाख रुपए की माली इमदाद देकर सिरसिल्ला कस्बे में सैलाब मुतासरीन के खानदान की मदद की। गंगा किशन 35 साल और तामीराती मजदूर मंगल को सिरसिल्ला में सैलाब के पानी में बह गया था और इसकी लाश चारशंबे के रोज़ कस्बे के मज़ाफ़ात से मिली थी। पुलिस के मुताबिक शांतिनगर का रहने वाला किशन मंगल की सुबह काम के लिए घर से निकला था। एक नशीबी इलाके में पानी से डूब गया। किशन को तेज़ करंट लगने के बाद फिसल कर बह गया। कोत्तापेट फ्रूट मार्केट मुंतकिली के खिलाफ फलों के ताजिरों का महकमे मार्केटिंग के दफ्तर के सामने हुआ एहतजाज। शहर हैदराबाद के फलों की कोत्तापेट फ्रूट मार्केट की मुंतकिली के खिलाफ फलों के ताजिरों ने महकमे मार्केटिंग के दफ्तर के सामने एहतजाज किया। किसानों, हमाली का कारोबार करने वाले और कमीशन एजेंट्स ने इस एहतजाज में हिस्सा लेते हुए इस मार्केट को बाटा संग्राम मुंतकिल करने के मुतालबे की हिमायत में नारेबाजी की। नदी में बह जाने वाले शेख पाशा की बेवा को 1 लाख रुपए की इमदाद। रुकने पार्लियामेंट डॉक्टर रंजीत रेड्डी ने मुतासरा खानदान से की मुलाकात। वखराबाद जिले के पोलुसवा मामडी नदी में बह जाने से फौत होने वाले पोलुसवा मामडी ग्राम पंचायत के वार्ड मेंबर 28 साल शेख पाशा की बेवा से मुलाकात करते हुए रुकने पार्लियामेंट चिवल्ला डॉक्टर रंजीत रेड्डी ने पुरसा दिया और रंजीत फाउंडेशन की जानिब से 1 लाख रुपए की माली इमदाद भी हवाले की। शेख पाशा को 2 जुड़वा बच्चे भी हैं। 2 दिन कबल गुलाब तूफान के असर से जिले भर में हुई बारिश के दौरान यह हादसा उस वक्त पेश आया जब शेख पाशा बाइक पर इस नहर को पार करने की कोशिश कर रहे थे। निज़ाम के खिलाफ सियासी कायदीन के इल्ज़ामात नाकाबिले बर्दाश्त, कानूनी कार्रवाई करने वारिस मीर हिमायत अली मिर्ज़ा ने दी वार्निंग। 7वें निज़ाम मीर उस्मान अली खान के वारिस मीर हिमायत अली मिर्ज़ा ने सियासी जमातों के कायदीन की जानिब से निज़ाम के खिलाफ की जाने वाली तनकीद और लगाए जाने वाले गुमराह कुछ झूठे बेबुनियाद इल्ज़ामात को बर्दाश्त न करने का ऐलान करते हुए सियासी कायदीन के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने की वार्निंग दी। हुजूराबाद असेंबली हल्के के ज़िमनी इंतखाबात और इससे पहले के इंतखाबात में भी हुजूर निज़ाम का नाम घसीटने और सियासी मफाद परस्ती के लिए उन पर लगाए जाने वाले इल्ज़ामात की मीर हिमायत अली मिर्ज़ा ने सख्त मजम्मत की और कहा कि निज़ाम के दौरे हुकूमत और तारीख को तोड़ जोड़ कर पेश किया जा रहा है जो काबिल मजम्मत है। उन्होंने सियासी जमातों से अपील की है कि वो अपनी तकारीर में निज़ाम का नाम लें। इस मसले पर वो वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह, बीजेपी के कौमी सदर JP नड्डा के अलावा सेंट्रल इलेक्शन कमीशन को भी मकतूब रवाना कर चुके हैं। मीर हिमायत अली मिर्ज़ा ने कहा कि 1965 में उस वक्त के वज़ीर आज़म लाल बहादुर शास्त्री हैदराबाद पहुँचकर नेशनल डिफेंस फंड के लिए अतियात तलब किया था। उस वक्त निज़ाम मीर उस्मान अली खान ने 5 टन सोने का अतिया दिया था। इससे सियासी कायदीन वाकिफ नहीं है। गैर ज़रूरी उनके खिलाफ झूठे इल्ज़ाम आयद करते हुए इमेज को दागदार बनाने की कोशिश की जा रही है। तेलंगाना में 20 DSPs का तबादला। मेटपल्ली DSP मोहम्मद गौस बाबा को चीफ ऑफिस हैदराबाद रिपोर्ट करने की हिदायत। तेलंगाना रियासत में DSPs के बड़े पैमाने पर तबादले हुए हैं। हुकूमत ने 20 DSPs का तबादला किया है जिनमें मेटपल्ली, खम्मम रूरल और गोदावरी खन्नी ACB भी शामिल हैं। तबादले के अहकाम फौरी तौर पर नाफिस होंगे। DGP महिंदर रेड्डी ने इस सिलसिले में अहकाम जारी किए हैं। रविंदर रेड्डी ACB DSP को मेटपल्ली के SDP VO के तौर पर तबादला किया गया है। वहाँ मौजूद मोहम्मद गौस बाबा SDP ओमटपल्ली जगत्याल जिले को चीफ ऑफिस में रिपोर्ट करने की हिदायत दी गई है। व्हाट्सएप से पेमेंट करना हुआ आसान। चैट कंपोजर बॉक्स में आया रुपये का सिंबल। इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप व्हाट्सएप के जरिए अब पेमेंट करना आसान हो जाएगा। दरअसल कंपनी ने जुमेरात को हिंदुस्तानी यूजर्स के लिए अपने चैट कंपोजर में रुपये के सिंबल को पेश किया है। कंपनी ने ग्लोबल फेनेटेक फेस्टिवल 2021 में ये ऐलान किया। कंपनी ने यह भी ऐलान किया कि कंपोजर में कैमरा आइकॉन अब हिंदुस्तान में 2 करोड़ से ज़्यादा स्टोर्स पर अदायगी करने के लिए किसी भी QR कोड को स्कैन कर सकता है। फेसबुक की मिल्कियत वाले व्हाट्सएप को गुज़िश्ता साल नवंबर में
यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यानी यूपीआई सर्विस को मरहलावार तरीके से लाइव करने के लिए नेशनल पेमेंट्स कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया यानी एनपीसीआई से मंजूरी मिली थी। कन्नड़ अदाकारा सौजन्या ने खुदकुशी कर ली। ग्लैमर और चमक दमक से भरी दुनिया में तनाव की सतह भी कुछ कम नहीं है। हालांकि पर्दे पर हमें बस वही दिखाई देता है जो नाजरीन को दिखाया जाता है। गुज़िश्ता एक साल में कई बड़े फनकारों ने खुदकुशी करने की खबरें आई हैं और अब टीवी अदाकारा सौजन्या ने खुदकुशी कर ली। इंस्टाग्राम का किड्स वर्जन से मुताल्लिक बड़ा ऐलान। दुनिया के मकबूल तरीन फोटो शेयरिंग ऐप इंस्टाग्राम ने बच्चों के लिए ऐप में किड्स वर्जन की तैयारी रोकने का ऐलान कर दिया है। तफसीलात के मुताबिक वॉल स्ट्रीट जर्नल की एक रिपोर्ट में दावा किया गया कि फेसबुक की अपनी तहकीक में दरियाफ्त हुआ कि इंस्टाग्राम नौजवानों की जहनी सेहत पर मनफी असरात मुरतब कर सकती है। रिपोर्ट में कहा गया कि फेसबुक के जेर तहत अंदरूनी तौर पर होने वाली तहकीक 3 साल तक जारी रही, जिससे पता चला कि इंस्टाग्राम नौजवानों बिलखुसूस लड़कियों पर ज़्यादा असरअंदाज होती है। इस मुशाहिदे के बाद किड्स वर्जन की तैयारी रोकने का ऐलान किया गया। हिंदुस्तान में कोरोना केसेस में एक बार फिर हुआ इजाफा। 23,000 से ज़ायद हुए केसेस। मुल्क में कोरोना वायरस के केसेस में एक बार फिर इजाफा हुआ और गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 23,000 से ज़ायद नए केसेस दर्ज किए गए हैं, जो बुध के रोज़ 18,870 नए केसेस से ज़्यादा हैं। दरियास्ता बुध को मुल्क में 65,34,306 अफराद को कोरोना के टीके लगाए गए हैं और अब तक 88,34,70,578 अफराद को टीके लगाए गए हैं। मरकज़ी वज़ारत सेहत की जानिब से जुमेरात की सुबह जारी करदा एदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के 23,529 नए केसेस की तस्दीक की गई है, जिसकी वजह से मुतासिर अफराद की तादाद बढ़कर 3,37,99,880 हो गई है। मुंबई के अस्पताल में कोरोना धमाका। 23 MBBS स्टूडेंट्स कोरोना पॉजिटिव हो चुका था वैक्सीनेशन। इख्तिसादी राजधानी मुंबई के अस्पताल के 23 MBBS स्टूडेंट्स कोरोना से मुतासिर पाए गए हैं। इन सभी स्टूडेंट्स ने कोरोना वैक्सीन की कम अज़ कम एक डोज ले रखी थी। न्यूज़ एजेंसी ANI की रिपोर्ट के मुताबिक 23 स्टूडेंट्स में से कुछ में कोरोना की हल्की अलामतें मिली हैं, जबकि कुछ में संगीन अलामतें सामने आई हैं। इनमें से 2 स्टूडेंट्स को इलाज के लिए 7 हिल्स अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जबकि दीगर तलबा को क्वारंटाइन कर दिया गया है। मुंबई के मेयर किश्वरी पेटनायकर ने बताया कि इन्फेक्शन की ये मामला कॉलेज के अंदर हुए किसी कल्चरल या स्पोर्ट्स प्रोग्राम का नतीजा है। KEM अस्पताल मुंबई के बड़े अस्पतालों में से एक बताया जाता है। इस अस्पताल पर कोरोना वॉरियर्स का एहतराम करते हुए हिंदुस्तानी फिजाइया ने फूलों की बारिश भी की थी। हज़रत निज़ामुद्दीन रहमतुल्लाह ताला अलैह की दरगाह फिर बंद। कोरोना के पेश नज़र दरगाह कमेटी का फैसला। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह एक बार फिर आम लोगों के लिए बंद किए जाने का ऐलान किया गया है। दरगाह कमेटी की जानिब से कोविड-19 के पेश नज़र यह कदम उठाया गया है। दरगाह कमेटी ने एहतियातन 30 सितंबर से आइंदा हुक्म तक के लिए दरगाह को बंद कर दिया है। दरगाह कमेटी ने हाल ही में एक मीटिंग की थी, जिसमें इस बात का फैसला लिया गया था कि दरगाह में लोगों की तादाद हर दिन बढ़ती जा रही है, जिसे रोकना मुश्किल है। 5 अक्टूबर को निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह का यौम पैदाइश भी है। ऐसे में इम्कान जाहिर किया जा रहा था कि दरगाह में ज़बरदस्त भीड़ जमा हो सकती है, जिससे कोरोना इन्फेक्शन का खतरा भी बढ़ जाएगा। इसी खदशे को देखते हुए दरगाह को बंद करने का फैसला लिया गया। कर्नाटका में 28 स्टूडेंट्स के कोविड पॉजिटिव पाए जाने से दहशत गर्ल्स कॉलेज हुआ सील। कर्नाटका के मांड्या जिले वाक़ नागमंगला शहर में मौजूद गवर्नमेंट प्री यूनिवर्सिटी कॉलेज फॉर गर्ल्स में 28 तालिबात के कोविड-19 से मुतासिर होने की तस्दीक होने के बाद दहशत का माहौल है। मामला सामने आने पर रियासती महकमे सेहत ने आनन फानन में गर्ल्स कॉलेज को सील कर दिया। इस कॉलेज में दही इलाके से ताल्लुक़ रखने वाली तालिबात बड़ी तादाद में तालीम हासिल करती हैं। कांस्टेबल की अदालत के अहाते में खुदकुशी। एक पुलिस कांस्टेबल ने दिल्ली हाई कोर्ट के बाबू दाखिले पर खुद को गोली मारकर खुदकुशी कर ली। इसकी ड्यूटी अदालत के अहाते में थी। पुलिस ने बताया कि आज सुबह पेश आए वाक़े में राजस्थान आर्मर्ड कांस्टेबलरी से वाबस्ता कांस्टेबल टक्कू राम ने अपनी सर्विस हथियार से खुद को गोली मार ली। पुलिस ने कहा कि 30 साल कांस्टेबल की मौत में कोई मशकूक बातें मालूम नहीं हुई, ताहम मामला की पूरी जाँच की जा रही है। वो रुख्सत के बाद आज ही ड्यूटी पर रुजू हुआ था। अब सभी 12 सरकारी बैंकों में जॉब्स के लिए एग्जाम्स 13 ज़बानों में होंगे। वज़ारत मालियात ने की सिफारिश। मरकज़ी वज़ारत मालियात की सिफारिश के बाद अब 12 सरकारी शोबे के बैंकों में क्लर्क भर्ती के लिए होने वाले एग्जाम्स 13 ज़बानों में मुनक़िद हो पाएंगे। मीडिया के ज़रिए से मौसूल हो रही खबरों के मुताबिक अब मुश्तहिर खाली जगहों की ज़िमन में इब्तिदाई और मेंस दोनों इम्तिहानात हिंदी और अंग्रेज़ी समेत 13 इलाक़ाई ज़बानों में मुनक़िद हो सकेंगे। जानिए शाहीन तूफ़ान के बारे में तफसीलात। गुलाब तूफान रियासत पर कम दबाव के असर की वजह से गुजरात की तरफ बढ़ रहा है। इसका असर गुजरात के साहिली इलाकों में नजर आता है। इसका असर जुमेरात को मजीद बढ़ जाएगा और अगले 24 घंटों में ये बहीरा अरब में एक चक्रवाती तूफान में तब्दील हो जाएगा। इसे शाहीन साइक्लोनिक तूफान का नाम दिया गया है। महकमा मौसमियात ने इस बात का इम्कान जाहिर किया है कि यह हिंदुस्तानी साहिलों से होते हुए मकरान के साहिली इलाके को टकरा सकता है। मुंबई इलाकाई महकमे मौसमियात के सीनियर ओहदेदार शोभंगी भोटे के मुताबिक गुलाब साइक्लोन की वजह से गुज़िश्ता 3 दिनों से शुमाली महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और कोंकण के कई इलाकों में बारिश हो रही है। गुलाब ने समंदरी तूफान के असर को कम किया है, लेकिन इसका असर गुजरात के साहिली इलाकों में बाकी है। आज इसका असर दोबारा बढ़ जाएगा और अगले 24 घंटों में ये एक तूफान में तब्दील हो जाएगा। ये समंदरी तूफान पाकिस्तान के साहिली इलाके मकरान से टकराने का इम्कान है।
मुअम्मर खातून ने चीते से लड़ते हुए उसे मार भगाया। महाराष्ट्र में एक मुअम्मर खातून ने इंतहाई दिलेरी के साथ चीते से लड़ते हुए उसे अपने बैसाखी से मारकर उसे मार भगाया। खातून की दिलेरी का यह वीडियो जो सीसीटीवी कैमरे में रिकॉर्ड हो गया सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो गया। हमले से 55 साल निर्मला देवी सिंह अपने खानदान के साथ महाराष्ट्र के दारुल हुकूमत मुंबई के अरे डेरी इलाके में रहती है। वो 29 सितंबर को शाम 7:47 पर अपने घर के सामने बैठी थी। इसी दौरान निर्मला देवी पर एक चीते ने हमला कर दिया, जिसमें वो मामूली जख्मी हो गई। ताहम दिलेरी के साथ चीते पर अपनी बैसाखी से हमला किया और जोर से चीख मारी, जिस पर घर के लोग बाहर की तरफ निकल गए और चीते के हमले में जख्मी खातून को इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया। निर्मला देवी के चेहरे और टांगों पर मामूली चोटें आईं। डॉक्टरों ने बताया कि उनकी सेहत फिलहाल मुस्तहकम है। रातों रात स्टार बनी रानू मंडल के नए अंदाज ने एक बार फिर बटोरी सुर्खियां। जानिए क्या है वजह। किसी ने सच ही कहा है कि कोई नहीं जानता कि किसकी तकदीर कब बदल जाए। कुछ ऐसा ही रानू मंडल की भी किस्मत चमकी है, जो सोशल मीडिया के जरिए रातों रात स्टार बन गई थी। हालांकि वक्त के साथ उनकी मकबूलियत कम हो गई थी, लेकिन एक बार फिर रानू मंडल सुर्खियों में है। वजह उनका नया गाना है, जो कि इस वक्त यूट्यूब पर सुर्खियां बटोर रहा है। बिहार में मुकद्दस स्नान के दौरान डूबने से 5 बच्चों समेत एक खातून की मौत। बिहार के अरुल और सेवान अजला में जुमेरात के रोज 5 बच्चों समेत 6 अफराद के डूबने के सबब मौत वाक़ हो गई। अरुल घाट पर जब गांव के कुछ खवातीन ज्योता के त्यौहार के बाद मुकद्दस स्नान के लिए सेवन नदी पर गईं तो ये हादसा पेश आया। खवातीन के साथ उनके बच्चे भी थे। ज्योता बिहार और मशरक़ी उत्तर प्रदेश में मनाया जाने वाला त्यौहार है और इसमें खवातीन अपने बच्चों की उम्र दराजी के लिए उपवास रखती हैं। 24 घंटों के उपवास के बाद किसी भी नदी या तालाब पर पहुंचकर मुकद्दस गौता लगाया जाता है। पुलिस ने कहा कि माफिया की जानिब से रेत की गैर कानूनी कानकी के सबब बच्चे नदी की गहराई का अंदाजा नहीं लगा पाए और डूब गए। बिहार में 3 अक्टूबर तक बारिश का अलर्ट। 38 अजला में हल्की से मुतदिल बारिश होगी। नमी वाले हवाएं बना रही है बारिश का निज़ाम। महकमे मौसमियात ने बिहार में आने वाले 3 दिनों तक बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया है। महकमे मौसमियात के मुताबिक 3 अक्टूबर तक रियासत के 38 अजला में हल्की से दरमियानी बारिश हो सकती है। इसी दौरान आने वाले 24 घंटों के लिए महकमे मौसमियात ने पेशन गोई की है कि जुमेरात को बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भोपाल, औरंगाबाद और अरुल में बाकी बिहार के कई मुकामात पर हल्की से दरमियानी बारिश हो सकती है। इसी दौरान नमी से भरपूर हवाओं की वजह से गर्मी से कुछ राहत का इम्कान है। जनूबी गुजरात को एक और तूफान से खतरा। जनूबी गुजरात और महाराष्ट्र के खित्ते के कई हिस्सों में गुज़िश्ता 2 दिनों में मौसलाधार बारिश हुई और आज महकमे मौसमियात ने आइंदा 2 दिनों में वसीतर इलाके का अहाता करते हुए मजीद बारिश की पेशकशी की है। महकमे ने कहा कि जनूबी गुजरात हवा के दबाव में कमी के सबब पैदा होने वाले तूफान की जद में आ सकता है। महकमे ने मछुआरों को इंतबाह दिया है कि रियासत के साहिल के बहिरे अरब में ना जाएं और 2 अक्टूबर तक माहीगीरी की अपनी सरगर्मियों को पूरी तरह मुअत्तल रखें। महकमे ने बताया कि समंदर की हालत अगले 24 से 48 घंटों के दौरान मद्दोजर से 2-4 हो सकती है, जिसके नतीजे में महाराष्ट्र के साहिली इलाकों में भी जबरदस्त बारिश मुमकिन है। मुंबई यूनिवर्सिटी सरमाई सेशन इम्तिहानात की तारीख का ऐलान। मुंबई यूनिवर्सिटी ने तालीमी साल 2021 के सरमाई सेशन इम्तिहानात की तारीखों का ऐलान किया है। साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स और दीगर इम्तिहानात 17 नवंबर से 4 दिसंबर तक ऑनलाइन होंगे। गोरखपुर में पुलिस की पिटाई से कारोबारी की मौत। राहुल गांधी का मुतासिरा कुंभे से इजहार यकजहती। गोरखपुर में पुलिस की तरफ से एक होटल में कारोबारी मनीष गुप्ता की पिटाई में मौत का मामला लगातार गर्मा रहा है। दरियासना कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने मुतासिरा कुंभे से यकजहती का इजहार किया है। राहुल गांधी ने कहा कि मीनाक्षी गुप्ता का दर्दनाक वीडियो देखकर बहुत दुख हुआ। मनीष गुप्ता के कुंभे से मेरी ताज़ियत। बीजेपी हुकूमत की नाइंसाफी के खिलाफ इस जंग में मैं आपके साथ हूँ। इंसाफ लेकर रहेंगे, हक है, एहसान नहीं। ज़ारो खता रोती मीनाक्षी से राहुल गांधी ने कहा, इंसाफ की लड़ाई में मैं आपके साथ हूं। कानपुर के प्रॉपर्टी डीलर मनीष गुप्ता की मौत के बाद पुलिस इंतजामिया और रियासती हुकूमत को अपोजिशन पार्टी लीडरान लगातार कठघरे में खड़ा कर रहे हैं। मनीष गुप्ता की बेवा मीनाक्षी गुप्ता की एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वायरल हो रही है, जिसमें वो रोती हुई और हाथ जोड़कर अपने लिए इंसाफ मांगती हुई नजर आ रही हैं। इस ताल्लुक से कांग्रेस लीडर राहुल गांधी का रद्द-ए-अमल सामने आया है। उन्होंने अपने एक ट्वीट में लिखा कि मीनाक्षी गुप्ता जी के दर्दनाक वीडियो देखकर बहुत तकलीफ हुई। मनीष गुप्ता जी के अहल खाना के तय मेरे लिए हमदर्दी है। बीजेपी हुकूमत की नाइंसाफी के खिलाफ इस लड़ाई में मैं आपके साथ हूं। राहुल गांधी मजीद लिखते हैं, इंसाफ लेकर रहेंगे, हक है, एहसान नहीं। सरहद पार दहशतगर्दाना सरगर्मियां एक बार फिर तेज हो गई हैं। फौजी तर्जुमान ने कहा, पाकिस्तान ने सर्जिकल स्ट्राइक्स में तबाह होने वाले दहशतगर्दों के ठिकानों को दोबारा शुरू किया है। ये LOC से 3-4 किलोमीटर के फासले पर पाकिस्तान के मकबूजा कश्मीर POK में बनाए गए हैं। यहाँ बड़े पैमाने पर दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। ये पाकिस्तानी फौज और पुलिस के अलावा मुकामी इंतजामिया की मदद से चलाए जा रहे हैं। इसमें मुकामी लोगों की मदद भी ली जा रही है। फौज के एक तर्जुमान ने बताया कि गुज़िश्ता 45 दिनों से LOC पर मुसलसल नकलो हरकत देखी जा रही है। खुफिया एजेंसियों ने मरकज़ को खबरदार किया है कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान जम्मू एंड कश्मीर के 3 इलाकों बारामूला, पुंछ और कुपवाड़ा में आड़ या पुलवामा जैसा बड़ा हमला कर सकता है। इन तीनों अजला में फौज ने सर्जिकल स्ट्राइक्स की थी।
केजरीवाल ने पंजाब में हर फर्द के मुफ्त इलाज का वायदा किया। आम आदमी पार्टी के कन्वीनर और दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल ने अपने पंजाब दौरे के दूसरे दिन जुमेरात को यहां कहा कि अगर आम आदमी पार्टी पंजाब में आइंदा इंतखाबात में इख्तियार में आई तो हर फर्द को मुफ्त इलाज फराहम किया जाएगा। उन्होंने सेहत के शोबे में 6 किस्म की जमानतों की यकीन दहानी कराई। लुधियाना में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए केजरीवाल ने कहा कि पंजाब में हुकूमत नाम की कोई चीज नहीं है और कांग्रेस के तमाम लोग ओहदे के लिए रियासत को बर्बाद करने पर तुले हुए हैं। उन्होंने दावा किया कि अगर पंजाब में इख्तियार में आया तो उनकी पार्टी की हुकूमत रियासत के हर फर्द को हेल्थ कार्ड जारी करेगी। जिसके पास ये कार्ड होगा वो अस्पतालों में मुफ्त मियार का इलाज हासिल करेगा। अद्वियात, टेस्ट और सर्जरी दस्तियाब होगी। हर गांव में मोहल्ला क्लिनिक, 16,000 विलेज क्लिनिक खोले जाएंगे। यूट्यूब का वैक्सीन से मुताल्लिक गुमराहकुन मामलात ब्लॉक करने का ऐलान। दुनिया की मकबूल तरीन वीडियो शेयरिंग साइट यूट्यूब ने ऐलान किया है कि कोरोना वायरस और दीगर वैक्सीन से मुताल्लिक गुमराहकुन मवाद और बेबुनियाद दावों पर मुबन्नी वीडियोस और चैनल्स को ब्लॉक कर दिया जाएगा। यूट्यूब ने बुध को अपनी एक ब्लॉग पोस्ट में कहा कि कोरोना वैक्सीन से मुताल्लिक न सिर्फ उन गलत मालूमात को रोका जाएगा बल्कि मंजूर शुदा दीगर वैक्सीन से मुताल्लिक गुमराहकुन मवाद को भी ब्लॉक किया जाएगा। यूट्यूब के मुताबिक वो तिब से मुताल्लिक अपनी पॉलिसी गाइडलाइंस का दायरा वसी करने जा रहे हैं और नई गाइडलाइंस के तहत आलमी इदारे सेहत या किसी भी मुल्क के मुकामी सेहत हुक्काम की जानिब से वैक्सीन को मौसर करार दिए जाने को अपनी गाइडलाइंस में शामिल कर रहे हैं। यूट्यूब का कहना है कि उसने गुज़िश्ता 1 साल से ज्यादा अरसे के दौरान कोरोना वायरस से मुताल्लिक पॉलिसियों की खिलाफवर्जी के मुर्तकिब 1,30,000 से ज्यादा वीडियोस अपने प्लेटफॉर्म से हटाई हैं। भूखमरी से मर रही है 80% अफगान आबादी। लोग बेकरी से चुरा रहे हैं ब्रेड या कर रहे हैं खुदकुशी। अफगानिस्तान में तालिबान के इख्तियार संभालने के बाद मुल्क की मईशत तबाह हो गई है। लोगों के कारोबार तेजी से बंद हो रहे हैं। मुल्क का पैसा गैर मुल्की इदारों और अमेरिका ने फ्रीज कर दिया है। ऐसी सूरत हाल में लोगों के सामने अशियाई ज़रूरियात यानी खाने पीने तक की चीज़ों की शदीद किल्लत पैदा हो गई है या उनके पास उसे खरीदने के लिए पैसे भी नहीं हैं। अफगानिस्तान के आज़ाद सहाफ़ी हज़बुल्लाह खान अपने ट्वीट्स के जरिए दुनिया को मुल्क के ताज़ा तरीन हालात से मुसलसल आगाह कर रहे हैं। एक ट्वीट में उन्होंने खंबे से बंधे हुए 2 नाबालिग बच्चों की तस्वीर शेयर की है जिन्हें तालिबान ने बेकरी से ब्रेड चोरी करने के जुर्म में पकड़ा है। चीन की जदीद ड्रोन टेक्नोलॉजी से मगरबी दुनिया परेशान। चीन ने डोहाई एयर शो में अपनी बढ़ती हुई जदीद फिजाई ताकत का मुजाहरा किया और इसमें निगरानी के ड्रोन तैयारी भी शामिल है जिससे मगरबी दुनिया को परेशानी लायक हो गई है। माहिरीन का कहना है कि दुनिया के लिए जदीद ड्रोन टेक्नोलॉजी के मैदान में चीन मगरबी ममालिक का मुतबादिल साबित हो सकता है। चीन के जुनूबी साहिली शहर जोहाई में होने वाला मुल्क का सबसे बड़ा एयर शो है। इसका इनेकाद एक ऐसे वक्त पर हो रहा है जब बीजिंग हुकूमत जदीद दौर के मुमकिन जंगों के लिए अपनी फौज को 2035 तक मुकम्मल तौर पर तैयार करना चाहती है। अमेरिका में डलास के अपार्टमेंट में धमाका, 4 फायर फाइटर्स समेत 8 अफराद जख्मी। जुनूबी डलास में एक अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स में धमाके से 4 फायर फाइटर्स समेत 8 अफराद जख्मी हो गए। इनमें से 3 फायर फाइटर्स की हालत नाजुक है। डलास फायर रेस्क्यू ने एक बयान में कहा कि फायर फाइटर्स 2 मंजिला कंपाउंड में कुदरती गैस के अखराज की इत्तला मिलने के बाद तहकीकात कर रहे थे। धमाके की वजह से इमारत जुज़वी तौर पर मुनहदम होने से पहले ही इहाते में गैस के रसने की बू आ रही थी। बयान में कहा गया है कि 8 जख्मियों को अस्पताल में दाखिल कराया गया है जिनमें से 3 फायर फाइटर्स की हालत तशवीशनाक है और बाकी की हालत मुस्तहकम है। धमाके की वजह फौरी तौर पर मालूम नहीं हो सकी और इस हवाले से तहकीकात जारी हैं। वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करते हुए इसके बेल आइकॉन को प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसी ही ताज़ा तरीन खबरों का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे।